सो वेलकम बैक गाइस टू द अनदर वीडियोस एंड आई एम फ्रेंड हिमांशु रावत फ्रॉम टीम रेंजर एक्सपेपर एंड आज की वीडियो में है एक्स्ट्रा बूम बिकॉज ये चंडीगढ़ की चौथी व्लॉग है और आज तो बारिश हो रही है तो भाई लोग ले रहे बारिश में वजह तो लेट्स सी देखते हैं किस प्रकार का बूम है। तो चलो तेरा पानी में आग लगाए बेबी यू जस्ट लाइक अ फिश किसी के हाथ ना आए वाटर से खेलती हो मजे तुम लेती हो हमें ना देती हो जो मांगू टेल मी व्हाई हॉट समर ऊपर से मैं भी हॉट आजा साथ लगा ले मेरे दो टकीला शॉट। हॉट समर ऊपर से मैं भी हॉट आजा साथ लगा ले मेरे दो टकीला शॉट। एंड जस्ट डू दैट डू दैट डू दैट डू दैट पानी वाला डांस एंड जस्ट डू दैट डू दैट डू दैट डू दैट पानी वाला डांस आजा साथ मेरे तू कर ले बेबी थोड़ा सा रोमांस एंड जस्ट डू दैट डू दैट डू दैट डू दैट पानी वाला डांस। स्विमिंग पूल में नहा के और भी नमकीन हो गई हो नमकीन हो गई हो स्विमिंग पूल में नहा के और भी नमकीन हो गई हो नमकीन हो गई हो। मेरे साथ लगा ले बेबी दो टकीला शॉट। चिकनी कमर तू देखे वाई नॉट चल मेरे साथ लगा ले बेबी दो टकीला शॉट। एंड जस्ट डू दैट डू दैट डू दैट डू दैट पानी वाला डांस एंड जस्ट डू दैट डू दैट डू दैट डू दैट पानी वाला डांस आजा साथ मेरे तू कर ले बेबी थोड़ा सा रोमांस एंड जस्ट डू दैट डू दैट डू दैट डू दैट पानी वाला डांस। वो कही जवान तुझको जरा खबर ना तेरी बॉडी करती शाइन जैसे मिड डे समर का वेट करूं मैं तेरी कह गए बात सयाने ये हमेशा होता मीठा फल बेबी सबर पर सबर का छे छपा छे छपा के छे पानियों में छिटे उड़ाती हुई लड़की आती पसंद मुझे मम्मी कसम लड़कियां तेरी उम्र की हॉट समर ना तुझे खबर मैं तेरा लवर मुझे तेरी फिक्र हो गया मैं फुल पावला जब से तुझसे आके लड़की बेबी ऐसी बला मैं वैसे तो हाथ न आऊं पर तेरी बातों पे मैं धीरे से फिसलती जाऊं। कर ले सबर यू सिली बॉय कोई तो रीजन है मैं तुझसे मिली बॉय थोड़ा कर ले सबर यू सिली बॉय कोई तो रीजन है मैं तुझसे मिली बॉय। एंड जस्ट डू दैट डू दैट डू दैट डू दैट पानी वाला डांस एंड जस्ट डू दैट डू दैट डू दैट डू दैट पानी वाला डांस आजा साथ मेरे तू कर ले बेबी थोड़ा सा रोमांस एंड जस्ट डू दैट डू दैट डू दैट डू दैट पानी वाला डांस। स्विमिंग पूल में नहा के और भी नमकीन हो गई हो नमकीन हो गई हो स्विमिंग पूल में नहा के और भी नमकीन हो गई हो नमकीन हो गई हो। सो गाइस आज की वीडियो में इतने बूम माम था एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी प्रकार की। I hope you had fun watching this video. To catch more of me, subscribe right here and see the magic. साथ मेरे